अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अस्कर पीटर इंजीनियरिंग वर्कशॉप। तो दोस्तों आज के फिर से एक नए वीडियो में मेहरबानी करनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी है। 2025 भी आ चुका है, आपने मेरा इस साल में इंशाल्लाह चैनल को मोनेटाइज कराना है और पूरी वीडियो जो ना वॉच करनी है। मेहरबानी होगी आपकी, सब्सक्राइब करें, अस्कर पीटर बेल आइकन को ऑल प्रेस करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। थैंक यू, शुक्रिया। चलते हैं जी वीडियो के जाने। दोस्तों ये है जी 6 डीजल इंजन, देख सकते हैं पूरा का पूरा खोल लिया है। मतलब अभी इसको रिपेयरिंग करने वाले हैं। तो ये चेक करें, इसकी क्रिंक पॉलिश हुई है जी 025 पर। ये इसकी क्रिंक और ये है जी इसका हेड, इसके वाल सीट गैस नए लगाए हैं। इंजन का मुकम्मल जो काम नया है। और ये इसकी ये गाड़ी है नीचे वाली, और ये साथ कर अभी ये देखिए काट रहे हैं इसको, ये नई लगानी है। बाकी है जी यहाँ पर नया स्पेयर पार्ट भी आ चुका है इसका। और ये है जी स्लीप सन ब्रांड की, चेक कराते हैं जी आपको अनबॉक्स करके। ये चेक करें, ये जी है इसका स्लीप 6 HP का। बाकी आ गया जी पिस्टन, वो हमने वहीं से अपनी वर्कशॉप से ही लगा कर फिट करके लेकर आए हैं। ये जी चेक करें, ये होगी जी पिस्टन। ये है जी CH के रिंग, पैकिंग से बाद में निकालेंगे जब लगाने। और बाकी है जी गैस्केट NTR का। ये है जी बिगन पीस इसके क्रिंक वाले। बाकी है जी प्लंजर है, डिलीवरी वाल है, ये कुछ काबले वगैरह हैं, ये रबर रिंग है, ये टैंकी वाले जैन है। एक फिल्टर भी डाल के लेकर आए हैं। और ये है जी फिल्टर जो ना इसके होता है अंदर ऑयल पंप वाला। बाकी आपको जी चेक कराते हैं इसकी जो ना टैंकी नहीं लगाई है, टैंकी इनकी ख़राब हो चुकी थी। ये है जी इसकी पानी वाली टैंकी है जी, और ये भी नहीं लगानी है। ये मतलब सेकंड हैंड है, देगी वाली, सिल्वर वाली नहीं है। पहले सिल्वर वाली लगी हुई थी, वो गल चुकी थी, मतलब उसको जंग लग चुकी थी, ख़राब हो चुकी थी। तो ये अभी न लगा रहे हैं कि जी गाड़ी को काट दिया है इसके काबले को, और उसकी नई वाली ये गाड़ी लगाएंगे, काबले भी लगाएंगे। ये देखिए चेक करें, फिटिंग होगी। तो वही दोस्तों क्रैंक के ऊपर वेट इसकी गरारी लगा दी है, अभी इसकी सर्विस करेंगे डीजल के साथ। तो वही दोस्तों डीजल पंप इसका जो है वो खोल लिया है। ये जी इसका प्लंजर है, ये जी, और अभी इसके अंदर नया प्लंजर जो है ना वो डालेंगे, जो कि ये है जी। खोल लेते हैं इसका प्लंजर, ये नया प्लंजर डालेंगे जी डीजल पंप के अंदर। तो मैं प्लंजर डाल लेता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा। तो हाँ दोस्तों डीजल पंप कंप्लीट कर दिया है, प्लंजर नया डाल दिया है। और चेक करेंगे ये, तो इसको लगाएंगे अंदर। ये अभी जी इसकी कंप्लीट हो चुकी है सफाई इंजन की, चेक करें। क्रेन का भी फिट करनी है, और उसके व्हील प्लेट लगाकर इसको टाइट कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे। तो अभी इसका डीजल पंप जो है मैं लगा लेता हूँ। नहीं दोस्तों ये चीज़ चेक करें, डीजल पंप लगा दिया है, क्रेन की टाइमिंग भी हो चुकी है गिरारियों की। और अभी व्हील प्लेट जो है फिट कर रहे हैं, व्हील प्लेट लग रही है, उसकी काबल लगाएंगे। और यहाँ से इसका जो है गिरारी बक्सा इंजन का लगा लेते हैं, सफाई हो चुकी है उसकी, उजैन लगाना है नया, वो लगाकर पिस्टन के ऊपर रिंग डालेंगे, रिंग लगाकर लगाने की टैंकी में रह जाएगी इसकी। भाई दोस्तों अभी गिरारी बक्सा जो है इसका फिट हो चुका है, चेक करें जी। व्हील लग रहा है, अभी व्हील टाइट हो रहा है, क्रैंक भी लग चुकी है। तो अभी इसका मैं पिस्टन के ऊपर रिंग लगाता हूँ, रिंग आपको पहले दिखा लेता हूँ।
ये है जी CH की रिंग, ये है जी रिंग, और ये है जी पिस्टन जी, और उसके ऊपर लगाएंगे। अभी लगा कर मैं आपको चेक कराता हूँ, दिखाता हूँ फिर बाद डालेंगे इसको। तो चेक करें जी, रिंग जो लग चुके हैं पिस्टन के ऊपर, और अभी बिगन बेस इसकी लगा कर ना इसको लगा देंगे जी स्लीप के अंदर। तो दोस्तों अभी पिस्टन के ऊपर ऑयल लगा रहे हैं और पिस्टन की ना डालने की तैयारी हो चुकी है स्लीप के अंदर। बाकी माशाल्लाह क्रेंग लग चुकी है, कंप्लीट हो चुका है आधा इंजन हमारा। तो ये के साथ को लेकर पिस्टन डालेंगे अंदर, ठीक है। तो गाइस पिस्टन अंदर जा चुका है और इसकी कैप जो लगाएंगे यहाँ से। बात हो रहा है तो ये इसको पिस्टन टॉप ये आपको चेक कराते हैं, टॉप की ठीक है। अभी इसका गैसकट लगाकर हेड इसका लगाएंगे। तो अभी इसका गैसकट जो है ना वो लगा रहे हैं, गैसकट लग चुका है। हेड इसका लगाकर, तो हेड अभी इसका लगा साथ में लगा दिया है। तो अभी इसके जो ना काबले लगाएंगे नेट इसके। तो दोस्तों टाइट हो चुका है जी हेड, और अभी इसके टैपट करेंगे, टैपट मतलब लगाएंगे टैपट चीज़ें 1000 रुपया। तो गाइस अभी टैपट हो चुके हैं, चेक करेंगे प्रेशर इंजन का, और अभी इसके अंदर टैपट कवर लगाएंगे इसका, ये चैन नया लगाकर। तो दोस्तों माशाल्लाह से इंजन कंप्लीट हो चुका है, इसके जो टैपट हो चुके हैं, और सलेंसर बैंड लग चुका है, सिलेंडर लग चुका है, टैंकी नई लग चुकी है, और बाकी अभी बैक प्लेट रह गई, ऑयल नया डाल दिया है, चेक करें। और अब तक के लिए यार वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो कुतरा शुतरा भी करना है, आपको चेक भी कराना है इंजन को, और किसान को भी चेक कराना है। वो इसके जो है ना ओनर बैठे हुए हैं, ये वाले चाचे अंसर के भाई हैं। तो अब तक के लिए सब्सक्राइब कर लें अस्कर पीटर इंजीनियरिंग वर्कशॉप को, बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लें। थैंक यू, शुक्रिया। इंशाल्लाह स्टार्टिंग वीडियो पार्ट 2 में आएगी। अल्लाह हाफिज़।